नमस्कार जी, मेरा नाम है नीरज और एक नई वीडियो के साथ में नहीं आपको नहीं बोल रहा, इधर हमारी पेशेंट है, इनका नाम भी नीरज ही है। तो एक नई वीडियो के साथ में फिर से हाजिर हूँ और आज हमारे साथ में हैं नारकोटिक्स डिपार्टमेंट से एक ऑफिसर। तो आप समझ सकते हैं कि जिनको नहीं पता है नारकोटिक्स का, मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। जो नशीली चीज़ें होती हैं इनलीगल तरीके पे जो जिसका काम होता है, उनका लिए एक स्पेशल ब्रांच होती है जो नारकोटिक्स डिपार्टमेंट है, उनको नारकोटिक्स डिपार्टमेंट का बोला जाता है। तो ये उस ब्रांच के अंदर एक ऑफिसर है और कहीं ना कहीं हमारे देश के लिए तो खैर अच्छा काम कर ही रहे हैं, मगर क्योंकि इनके अपने काम के अंदर इतने ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है कि ये अपने ऊपर ध्यान देना भूल जाते हैं। जैसे कुछ वीडियो मैंने पहले डाली थी, एनएसजी कमांडोज की भी डाली है, एसटीएफ की भी डाली है और भी काफ़ी सारी ब्रांचेस की डाली है। तो मैंने एक चीज़ कॉमन देखी है इन सभी लोगों के अंदर कि इन लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि ये लोग अपने आप को जैसी ही कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो उसको ठीक कर पाए। अब इतना तो खैर मेरे को नहीं पता है कि इस जॉब में क्या सिचुएशंस बनती हैं कि ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि इंसान परेशान होकर के ऑपरेशन की तरफ जाता है या दवाइयाँ लेने जाता है। तो इनके साथ में लेफ़्ट साइड में इनके पैर में पहले कुछ टाइम पहले चोट लगी होगी, कुछ टाइम का मतलब नहीं, मतलब कुछ सालों पहले चोट लगी थी और उसके बाद में ये मेरे पास आए। इन्होंने बोला नीरज जी मेरे को ठीक कर दो, ये काफ़ी दूर से आए हैं, ठीक। तो इन्होंने बोला नीरज जी मेरे को ठीक कर दो। हमने कोशिश करी कि इनको 2-4 दिन के अंदर कुछ ऐसा रिजल्ट दे दें कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा आराम मिल जाए। तो हमारे यहाँ पर जब भी पेशेंट आते हैं तो हम कोशिश यही करते हैं, सभी पेशेंटों के साथ एक जैसा व्यवहार होता है। पहले तो आप ये बात ध्यान रखिएगा, हम अपने व्यवहार में चेंजेस नहीं लाते, किसी भी पेशेंट को बहुत स्पेशल नहीं ट्रीट करते, किसी भी पेशेंट को बहुत बुरा नहीं करते, ठीक है। सभी पेशेंट हमारे लिए, चाहे बेशक से वो किसी अच्छे काम के लिए हो या बुरे काम का, हमें इससे ज़्यादा मतलब नहीं होता। हमें मतलब होता है कि हमने कितना उनको ठीक किया, ठीक। तो देखिए, ये जो मैं कर रहा हूँ ना, एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। कुछ लोगों को है ना, ये बिल्कुल नया लगेगा कॉन्सेप्ट पेंसिल से जो मैं कर रहा हूँ। ये किया जा रहा है इनकी नसों को खोलने के लिए। ये जो दबी हुई नसें होती है ना, साथ में थोड़ा सा समझा देता हूँ आपको। और हाँ, ये घर पे मत करना प्लीज़। ये तो मैं ट्रीटमेंट कर रहा था तो मैंने कहा चलो एक वीडियो इनकी शूट कर लेते हैं। अब कोई अच्छा काम कर रहा है तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि उनके साथ एक वीडियो शूट की जाए। तो इससे क्या होता है, जितनी भी नसें हैं सारी की सारी जो ब्लड है वो फ्लो अच्छे से चलता है। जिसको ये शिकायत आती है ना, जो आकर कहते हैं फूड ड्रॉप है सर, पिंडली का बता दो, कुछ बता दो, यहाँ पर दर्द होता है बहुत ज़्यादा, ये क्यों होता है। बेसिकली होता है ये इसलिए क्योंकि यहाँ नसों का जमवाड़ा होता है। अब ये जमवाड़ा जो होता है, हम बैठते हैं, देखो मान लो जैसे अब सर बैठे, ये दब गई, अभी मेट्रो में बैठे तो इस एंगल पे बैठेंगे, या बस में बैठेंगे या कहीं भी घर पे भी बैठे तो इस एंगल पे बैठेंगे, ये दब गई, ब्लड सर्कुलेशन रह गया यहाँ पर। अब ब्लड सर्कुलेशन रह गया है तो जो न्यूट्रिशन पहुँचने थे, कैल्शियम पहुँचना था, वो पहुँचेगा नहीं। अब जब पहुँचेगा नहीं तो दर्द होगा ही होगा। तो इसलिए क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर देके इनको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं हाथों हाथ। अरे पेंसिल गिर गई, कोई बात नहीं, पेंसिल गिर गई तो कोई बात नहीं। तो ये ज़्यादा देर नहीं करना होता क्योंकि ऑलरेडी वीडियोस बनने से पहले भी मैं कर रहा था। तो अगर आपको कोई ऐसी शिकायत है और अगर आपको लगता है कि हाँ आपको ठीक होना है हमारे यहाँ पर, तो बेशक आप आइए निश्चित होकर के, मगर कोशिश करिए अपने आसपास पहले देख लें, सोच लें, समझ लें। किसी की वीडियोस देख करके और किसी की अधूरी जानकारी पे कोई भी ट्रीटमेंट ना करें। जब आप बिल्कुल श्योर हों तभी अपना ट्रीटमेंट खुद करें। और अगर हमारी ज़रूरत पड़े और अगर आपके साथ कोई भी ऐसी परेशानी है जिसमें आपको लगता है कि मेरे को इस बीमारी के बारे में वीडियो बनवानी है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपको ज़रूर बताएंगे इसके बारे में कि आपको क्या करना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।